अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं आसिम पठान आपका वेलकम करता हूं अलीगढ़ बजीज एंड फिंचेस चैनल में। दोस्तों ये आप देख रहे हैं, ये बेहतरीन फार्मूला है। ये आधा लीटर पानी में 5 ml मिलाकर देना होता है अपने बर्ड्स को, जिससे कि उनकी चर्बी ख़त्म होना स्टार्ट हो जाती है। ये आप देखें, ये 5 ml है और ये पानी जो है ये आधा लीटर है। तो इसमें आधा लीटर पानी में 5 ml आप मिक्स करें और ये जो बॉटल है इसको आप सही से बंद करके क्लोज करके रख दें एक तरफ, और उसको सही से आप स्पून से मिक्स करें। इसका स्पून जो है ये याद रखें कि अलग रहने चाहिए, फैमिली के स्पून के साथ ना मिल जाए। इसका जो स्पून है वो अलग ही हमेशा रखें। तो देखें दोस्तों, ये तैयार हो चुका फार्मूला। पूरी वीडियो देखिए दोस्तों, आपको एक बात बताऊंगा कि क्या चीज़ है और कहाँ मिलेगा। तो दोस्तों इसका नाम है एप्पल साइडर विनेगर। तो इसको हम हिंदी में या उर्दू में सेब का सिरका भी बोलते हैं दोस्तों। और ये बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है आपके बर्ड्स के लिए, और ख़ास तौर से ये आपके लिए भी बहुत बढ़िया है। अगर आप भी अपना वज़न घटाना चाहते हैं तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं खाली पेट मॉर्निंग में, यानी कि बिना कुछ खाए पिए आप इसका इस्तेमाल करें। और इसको आप अगर अपने लिए इस्तेमाल करना चाह रहे हैं तो 1 गिलास पानी में आप 1 टीस्पून का इस्तेमाल करें, और बर्ड्स को दे रहे हैं तो आधा लीटर पानी में 5 ml का इस्तेमाल करें। तो इससे आपकी भी चर्बी कटेगी। अगर आप फैटी हैं, अगर आप अपना फैट रिड्यूस करना चाह रहे हैं तो ये आपके लिए भी बहुत अच्छी चीज़ है, और बर्ड्स के लिए तो बहुत ही एक ख़जाना है ये। दोस्तों आप एक शिकायत सुनते होंगे अक्सर लोगों से कि उनकी फ़ीमेल जो है वो चर्बी में आ गई है, एग ले नहीं कर रही है, एग बाइंडिंग हो रही है। ये सारी प्रॉब्लम्स होती हैं छोटे केजेस वालों के साथ। बड़े केजेस होते हैं उनके यहाँ भी ये प्रॉब्लम कभी कभी आ जाती है। तो आप इस सारी प्रॉब्लम को छुटकारा पाने के लिए आप एप्पल साइडर विनेगर का इस्तेमाल करा सकते हैं अपने बर्ड्स को, और ये बहुत ज़्यादा सेफ़ है और हेल्दी भी है। इसके बारे में आपको बताता हूँ ये बनता किससे है। दोस्तों ये सेब से बनता है ये, और इसकी जो न्यूट्रिशंस हैं वो मैं आपके सामने पिक में लगाता हूँ, सामने आप देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं इसको आप। दोस्तों एप्पल साइडर के अंदर आप देख सकते हैं कैल्शियम भी होता है, आयरन भी होता है, मैग्नीशियम भी होता है, फास्फोरस भी होता है, पोटेशियम भी होता है, सोडियम भी होता है और जिंक भी होता है। ये सारे के सारे मिनरल्स होते हैं। ये सारे मिनरल्स आपको इस सिरके के अंदर मिल सकते हैं। अगर आपके बर्ड्स के अंदर इन सब चीज़ की डिफिशियंसी होती हो तो वो इससे पूरी हो जाएगी। मेन चीज़ इसके अंदर कैल्शियम है दोस्तों, कैल्शियम की भी कमी ये पूरी करता है आपके बर्ड्स के अंदर। तो ये मेरी नज़र में ये बहुत अच्छी चीज़ है, सेफ़ चीज़ है। और वाइमरल बताया था, वाइमरल भी इस्तेमाल कराया करें हफ्ते में 1 बार, और हफ्ते में 1 बार आप इसका भी इस्तेमाल कराया करें। इससे ये होगा कि आपके बर्ड्स के अंदर चर्बी नहीं लगेगी, उसका पेट भी सही रहेगा, डाइजेशन अच्छा रहेगा और चिक्स भी हेल्दी रहेंगे। और ज़रूरी नहीं है कि चिक्स निकले हुए हैं तो आप डरें कि चिक्स निकले हुए हैं ये देना है या नहीं देना। दोस्तों चिक्स भी निकले हुए हों तब भी आप ये दे सकते हैं। ये सेफ़ है, अच्छी चीज़ है, और बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट हैं इसके। आप इसको दें, इसके फैदर भी बर्ड्स के अच्छे रहेंगे क्योंकि इसमें आयरन भी है, जिंक भी है। तो आप इसको दें, बहुत अच्छी चीज़ है। दोस्तों ये वाला फार्मूला आप अपने बर्ड्स को भी दें और दूसरों को भी बताएं, जो आपके दोस्त जो बर्ड्स रखे हुए हैं, या फिर आपके जो फ्रेंड्स हैं या फैमिली मेम्बर्स हैं जो अपना फैट रिड्यूस करना चाह रहे हैं। ये उसके लिए भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। इसको खाली पेट लिया जाता है। अगर आप अपने लिए इस्तेमाल करना चाहते हैं तो इसको आप खाली पेट ले सकते हैं, और इसको पीने के आधे घंटे तक आपको कुछ नहीं खाना है, उसके बाद ही आपको ब्रेकफास्ट करना है। और थोड़ा सा आप जंक फूड वगैरह का भी थोड़ा परहेज़ कर रखें। आप सोच रहे होंगे बर्ड्स के टॉपिक से मैं कहाँ इंसानों के टॉपिक पर आ गया, लेकिन दोस्तों अच्छी चीज़ है तो मैंने सोचा कि आपको बता दूं, ये आपके इस्तेमाल में भी आ सकता है। और मैं आपको बताऊं, ये मैंने परचेज़ जो करा था ये फ़्लिपकार्ट से परचेज़ करा है मैंने। फ़्लिपकार्ट एक ऑनलाइन साइट है, आप अमेज़न से भी ले सकते हैं, लेकिन मैंने फ़्लिपकार्ट से लिया था और ये मुझको 400 रुपये का पड़ा था, यानी कि 399 रुपये का पड़ा था 399 का। तो 399 इस पर MRP है और 399 का ही पड़ा मुझे। तो बहुत बेहतरीन चीज़ है, और सीधा कैश ऑन डिलीवरी पर मैंने ये लिया था। आप भी इसको मंगा सकते हैं, और ये तकरीबन 1 साल चल जाएगा ये, क्योंकि ज़्यादा यूज़ नहीं है इसका। अगर आप सिर्फ बर्ड्स पे इस्तेमाल करते हैं और अपने ऊपर भी इस्तेमाल करते हैं ये, तो 2 से ढाई महीने में ये ख़त्म हो जाएगा। तो दोस्तों इसको आप लेकर आएँ, और अगर ज़रूरी नहीं है कि आप वाओ कंपनी का ही लें, आप किसी भी कंपनी का ले सकते हैं। मैं किसी कंपनी को प्रमोट नहीं कर रहा हूँ यहाँ पर। आप किसी भी कंपनी का ये एप्पल साइडर विनेगर ले सकते हैं, जो आपको इजीली मिल जाए किसी जनरल स्टोर पर या किसी शॉपिंग मॉल में, जहाँ ये मिल जाए आप वहाँ से ले लें किसी भी कंपनी का। बस ये याद रखें आप कि प्योर होना चाहिए, फ्रेश होना चाहिए और अच्छी कंपनी का होना चाहिए। लोकल मत लिएगा, क्योंकि कुछ मिलावट भी आती हैं आजकल। तो आप अच्छी से अच्छी कंपनी का लें, भले कॉस्टली हो। और जब भी आप कोई भी मेडिसिन लिया करें दोस्तों, अच्छी शॉप से लिया करें और देख कर लिया करें कि ये ओरिजिनल है या नहीं। और दोस्तों एडिशनली मैं आपको बताऊं, अगर आपके बर्ड्स बिल्कुल ठीक चल रहे हैं तो आप इसको हफ्ते में 1 बार दें। अगर आप
अपने बर्ड्स को बड़ी कॉलोनी में रखे हुए हैं, जैसे मेरी कॉलोनी में रखे हुए हैं, इनको उड़ने की जगह अच्छी मिलती है, अच्छी फ्लाई होती है इनकी, तो आप इसको हफ्ते में एक बार दे सकते हैं अगर आपके पास कॉलोनी बड़ी है। अगर आपके पास छोटा केज है या छोटी सी कॉलोनी है जहाँ पर इतनी फ्लाई इनको नहीं मिल पाती है, तो दोस्तों आप इसको हफ्ते में 2 बार दिएगा, ठीक है। अगर आपका छोटा केज है तो हफ्ते में 2 बार दिएगा, अगर बड़ा केज है तो हफ्ते में आप 1 बार दे सकते हैं, 1 बार ही इनके लिए बहुत है। और दोस्तों मैं अपना पर्सनली बताऊं, मेरा केज बड़ा है तो मैं फिर भी इसको हफ्ते में 2 बार देता हूं, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि मेरे किसी बर्ड्स में चर्बी लगे। मैं चाहता हूं सारे बर्ड्स मेरे एक्टिव रहें, हेल्दी रहें। तो आप देख सकते हैं माशाल्लाह एक्टिव भी हैं, हेल्दी भी हैं, और ज़्यादा चर्बी लगने से बर्ड्स ख़राब हो जाते हैं। तो इस चक्कर में मैं इनको हफ्ते में 2 बार देता हूँ, क्योंकि मैं थोड़ा सा बॉइल्ड राइस का और भीगे हुए गेहूँ का मैं इस्तेमाल ज़्यादा कराता हूँ अपने बर्ड्स को, जिससे कि इनकी हेल्थ जो है थोड़ा सा वज़न बढ़ता है, इनका वज़न तो बढ़ता है लेकिन मैं चर्बी नहीं लगने देता इन सब चीज़ों के इस्तेमाल से। और बाकी जो विटामिन्स और मिनरल्स हैं वो भी मैं इनके वक्त पर पूरे करते रहता हूँ, जिसकी वजह से इनकी बॉडी का जो सिस्टम है वो ठीक रहता है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको मेरी बताई हुई ये इन्फॉर्मेशन बिल्कुल पसंद आई होगी, और अगर आपको पसंद नहीं आई हो तो दोस्तों ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताएं कि कहाँ गलती रह गई। और इसके अलावा दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दिएगा, अच्छी नहीं लगी हो तो डिसलाइक कर दिएगा, और अपने दोस्तों तक ज़रूर शेयर करिएगा अगर आप मेरी इस बात से एग्री हों तो। और जो लोग पहली बार मेरे चैनल को देख रहे हैं, पहली बार मेरी वीडियो पर आए हैं, जिन्होंने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, तो मैं उनसे गुजारिश करूंगा कि मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें, और बराबर में सब्सक्राइब करने के बाद एक बेल आइकन आएगा उसको क्लिक कर दिएगा। तो वक्त वक्त पर जब भी मैं वीडियो बनाऊंगा आपके मोबाइल पर या आपके पीसी पर इसका नोटिफिकेशन टाइम पर मिल जाएगा, और आपकी कोई वीडियो नहीं छूटेगी, कोई मिस नहीं हो पाएगी। तो चलते हैं दोस्तों, अगले वीडियो तक के लिए इजाज़त दें। अपना ख्याल रखें, अपने बर्ड्स का ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़, फ़ी अमानिल्लाह।